भारत के लौंडे एक लड़की के लिए पूरी रात जागते रहेंगे, पर अगर जागरण में बैठने को बोल दो तो ससुरे नींद में बेहोश हो जाते हैं। मुझे एक बात समझ में नहीं आती, औरत अगर सीधी हो तो उसे गाय कहते हैं, पर आदमी सीधा हो तो उसे गधा क्यों कहते हैं? इतना भेदभाव क्यों? गांव में पीपल के पेड़ के नीचे और शहर में मेकअप के पीछे अक्सर चुड़ैलें पाई जाती हैं। इंस्टाग्राम भी मुर्गियों के पिंजरे की तरह है साहब, बार बार खोल कर देखना पड़ता है किसी ने अंडा तो नहीं दिया।